यू आर वेलकम ऑन एक बार फिर से रिव्यू चैनल। और आज मैं आप लोगों के सामने ये गीज़र दिखा रही हूँ क्योंकि विंटर सीज़न आ गया है और बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे अपने घरों में, अपने किचन में, अपने बाथरूम में गीज़र लगाने का। तो उन्हें अगर एक अच्छा सा गीज़र चाहिए रिजनेबल रेट में जो कि बहुत अच्छा काम करे, उनके लिए ये वीडियो है। फ़िलहाल मेरे बाथरूम में ये गीज़र लगभग 3 इयर्स से लगा हुआ है और मैंने इसे मंगवाया था अमेज़न से। और इस गीज़र का नाम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, लेज़र एक्वाटिक। इसका नाम है लेज़र एक्वाटिक और ये अमेज़न के थ्रू मंगवाया हुआ है। बहुत ही अच्छा काम कर रहा है। अब तक जब से मैं इसे लगवाई हूँ इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया, बहुत सही वर्क कर रहा है। अगर आप कम पैसे में अच्छी चीज़ चाह रहे हैं तो ये चीज़ आपके लिए बहुत अच्छी साबित होगी। देखिए इसका जो ये चीज़ वर्क इस तरह से करता, कुछ नहीं, बस यहाँ से आप इसे ऑन कर दें और ये पानी गर्म करना शुरू कर देता है। यहाँ पर हीटिंग लो रहेगी और यहाँ पर हीटिंग हाई रहेगी। इस नॉब से घुमाकर आप हीटिंग को कम या तेज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैंने एकदम हाई पे किया हुआ क्योंकि मुझे जल्दी पानी चाहिए होता है गर्म। तो अब मैं आपको एक और दिखा रही हूँ गीज़र। इसमें तो कम से कम 20 लीटर या 15 लीटर वाटर इसमें अट जाता है इस वाले में। और अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ एक छोटा गीज़र जो मेरे दूसरे बाथरूम में लगा हुआ है। वो भी मैंने अमेज़न के थ्रू मंगवाया है। घबराएं नहीं, अमेज़न से चीज़ें ख़राब नहीं आती है। ये भी मैं सोच रही थी जब ये मंगा रही थी कि हो सकता है कि ये ख़राब आ जाए, अच्छा वर्क ना करे या जल्दी ख़राब हो जाए। तो ये अब तक 3 इयर्स में बहुत अच्छा वर्क कर रहा है और इसमें कुछ भी नहीं हुआ है। तो मैंने वीडियो बनाया आप लोगों के लिए कि आपको भी इसका नॉलेज हो और अगर आप मंगाने के लिए सोच रहे हैं तो आप लोगों की हेल्प हो जाए। इन सारे गीज़र्स का जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और लिंक को क्लिक करेंगे तो आपको इस गीज़र के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा। आप अमेज़न पे पहुंच जाएंगे, इस गीज़र को अगर आप लेना चाहेंगे तो वहाँ से आप परचेज भी कर जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट गीज़र को मैं दिखाती हूँ अपने नेक्स्ट वाले बाथरूम में। वो छोटा है इससे। तो जो दूसरा गीज़र है वो है क्रॉम्पटन का और ये लगभग 3 लीटर्स ऑफ वाटर गर्म कर देता है। आपको इंस्टेंटली चाहिए पानी, बिना कुछ रुके हुए 10 से 15 मिनट या 5 मिनट, विदिन अ मिनट ये 3 लीटर पानी को गर्म कर देता है। और आपको तुरंत मॉर्निंग में जैसे ही आपको ब्रश करना है या फेस वॉश करना है, उसके लिए आपके लिए झटपट पानी ये तैयार कर देता है गरम। और ये भी मैंने लगभग 3 साल पहले ही बाथरूम में लगवाया। दोनों बाथरूम में मैंने साथ में लगवाया है। ये जो आप गीज़र छोटा साइज़ का आप किचन में भी लगा सकते हैं, बाथरूम में भी लगा सकते हैं। और वर्किंग और क्वालिटी के बात मैं करूँ, मुझे 3 साल में इन दोनों ही गीज़र में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया है। अगर आप बड़ा गीज़र मंगवाना चाहते हैं 10 से 15 लीटर के लिए तो मैंने जो पहले आपको दिखाया लेज़र एक्वाटिक वो मंगा सकते हैं। और 3 लीटर पानी के लिए जो झटपट गर्म हो जाए उसके लिए ये क्रॉम्पटन मंगा सकते हैं। सबका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। कोई भी आपको परेशानी हो, कुछ भी पूछने का दिल करे, आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। रेट चेक करने के लिए आप बस लिंक पर जाएं, प्रेस करें, देखें, इस चीज़ के बारे में आप और भी अच्छे से जान पाइएगा। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। टिल देन बाय।